عينك أحلى من السيف، عينك أحلى من السيف يا جنة من إحساس سولفتك। जो पीठ पर किया जाए वो वार नहीं होता, जो हर किसी का हो जाए वो यार नहीं होता, और जो खाए पहला जख्म अपने सीने पर वो यार कभी भी गद्दार नहीं होता। الظلام هوى للخيام خلص الكلام يم القمر।